गाइस ये है 30 साल पुराना जो पहले इलेक्ट्रा आया करती थी ना, इंजन देख के पहचान ही गए होंगे कौन सा है कौन सा नहीं। रियल जो बुलेट का थंब जो होता था, जो बोला जाता है रियल बुलेट आखिर क्या थी, इसकी आवाज़ सुनो। शायद आपको ये बस ये अपने आइडियल पे है, ठीक है, अपने आइडियल पे स्टार्ट सुनो, ये इसका रियल थंब। और मैं जब इससे एक्सेलरेट करूँगा यहाँ से तो आवाज़ सुनो। गाइस ये है रियल बुलेट। जो भी बुलेट लवर है प्लीज़ लाइक करें, प्लीज़ कमेंट करना यार, एक तो दिल भेज दो यार इस कमेंट सेक्शन में। ये अगर तुम्हारे पास भी अगर पुराने बुलेट